गाइस ये देखो HP का ये ऑल इन वन है। HP का ये ऑल इन वन है। आइए देखते हैं। ये देख रहे हैं i3 10th जनरेशन 8 GB रैम 64 बिट विंडोज़ है 11 विंडोज़ है ये। इंटेल कोर i3 10th जनरेशन 8 GB रैम 128 MB ग्राफिक्स कार्ड 500 GB SSD। स्मूथ है पूरा। अगर लेना चाह रहे हैं आप लोग सेकेंड हैंड या नया तो आप लोग ले सकते हैं।